हेलो दोस्तों, आपके सामने जो आप प्रोडक्ट देख रहे हैं इस प्रोडक्ट के बारे में हम जानेंगे कि ये क्या वर्क करता है। ये टैबलेट्स इंडिया लिमिटेड का बनाया गया प्रोडक्ट है जो लुकेट के नाम से है। दोस्तों, अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल में नए हैं और अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे इस यूट्यूब चैनल माई टिप्स ऑल हर्बल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद बेल आइकन को ऑल सेलेक्ट करके दबा दीजिए, जिससे कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय के साथ मिलता रहे। दोस्तों, ये कि जो सिरप है ये खांसी के लिए, जो कि खास कर जो लोग परेशान हो जाते हैं उनके लिए उपयोगी है। ये देखिए, ये फार्मूला के साथ बनाया गया है। ये इसका फार्मूला है दोस्तों। जैसे कि पुरानी खांसी हो कि या किसी तरह का खांसी हो, उसमें उपयोगी है, जो कि असरदार एक बेहतरीन रिजल्ट देने वाला ये सिरप है। और ये 100 ml का सिरप है। आपको ये हर एक मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपको सीने में जकड़न है या फिर किसी तरह का कोई खांस खांस कर आप परेशान हो रहे हैं तो आप बेहिचक इस प्रोडक्ट का यूज कर सकते हैं, क्योंकि एक बेहतरीन और असरदार प्रोडक्ट है। ये एक असरदार के साथ अच्छा रिजल्ट देने वाला प्रोडक्ट है जो लुकिड के नाम से है। दोस्तों, आप भी इस प्रोडक्ट का यूज कर सकते हैं दैनिक जीवन में। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि ये प्रोडक्ट पूरी तरह से और अच्छा वर्क करे तो आपको थोड़ा सा ये करना पड़ेगा कि जब भी आप ये लेते हैं, खाना खाने के बाद ये सिरप को लीजिएगा 2 चम्मच, और उसके बाद थोड़ा सा गुनगुना आपको पानी पी लेना है, जिससे कि ये जो सिरप है बहुत बढ़िया से असर करता है। आप भी इसका उपयोग कर सकते हैं और शाम को भी खाना खाने के बाद 2 चम्मच पीकर गर्म पानी पी लीजिएगा। दोस्तों, ये एक बेहतरीन और असरदार प्रोडक्ट है, आप भी इसका यूज करिए। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी आपको सही लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो।